एक गांव में दो किसान रहते थे। पहले किसान के पास बहुत सारी मुर्गियां थीं और दूसरे किसान के पास बहुत सारे कबूतर। दोनों किसानों के जानवर रोज रोज बहुत सारे अंडे देते थे, जिससे किसान खुश रहते थे। लेकिन एक दिन दूसरे किसान ने देखा कि उसके सारे कबूतर तो अंडे दे रहे हैं, लेकिन एक कबूतरनी एक भी अंडा नहीं दे रही थी। किसान को बहुत गुस्सा आया और उसने बिना सोचे उस बेचारी कबूतरिनी को मारकर भगा दिया। फिर वो एक मुर्गी के पास पहुंची और सारी बात बताई। मुर्गी ने उसकी आंखों के आंसू देखे और बोली, मत रो बहन, अब से ये घर तुम्हारा भी है। कबूतरिनी ने भावुक होकर कहा, तुम सच्ची दोस्त हो,